नमस्कार खबर स्टोरी को स्वागत करुच्ची मु विक्रम। मध्य प्रदेश में कफ सिरफ खाई 14 जन शिशु मृत्यु पर यार तदंत जुडिशियल कमिशन इनक्वारी किंबा विशेषज्ञ कमिटी द्वारा तदंत सुप्रीम कोर्ट रे आवेदन दायर होछि। वकिल विशाल तिवारी द्वारा दाखल करा आवेदन में केंद्रीय तदंत ब्यूरो बा सीबीआई को एफआईआर स्थानांतर करने दाबी होछि। कफ सिरफ रे व्यवहृत होता विषाक्त रासायनिक पदार्थ डाइथिलिन ग्लाइकल। कफ सिरप उत्पादन नियंत्रण परीक्षा बंटन एवं यही औषधर सुरक्षित उत्पादन पर परामर्श देवा दाबी होछि। आवेदन में सुप्रीमकोर्ट को वर्तमान निषिद्ध कोल्ड्रिप सिरप वर्तमान स्टॉक जबत करने को एवं यार विक्रय किंबा बंटन को निषेध करने को अनुरोध करा जे स्टॉक विषाक्त क्लियरेंस परीक्षा करा उचित एवं एनएबीएल परीक्षागार रे जांच करा उचित। मध्य प्रदेश में अनेक शिशु मृत्यु सहित जड़ित कोल्ड्रिप लिखुवा जड़े सरकारी डाक्तर को पुलिस गिरफ्त करथिला एवं तमिलनाडु निर्माता विरुद्ध में मामला भी रुजु करथिला। मध्यप्रदेश पुलिस यह मामलार तदंत पूर्व एक स्वतंत्र तदंतकारी टीम बा एसआईटी गठन कर जेतेबेले राज्य सरकार छिंदवाड़ा जिलार पारासिया उपविभाग सिविल हस्पिटाल शिशु विशेषज्ञ डाक्तर प्रवीण सोनी को निलंबित करछंती जे तांको घरोई क्लिनिक रे अनेक मृत शिशु को भेजाल सिरप बा कोल्ड्रिप लेखिवा अभियोग रे अभियुक्त थिले। तमिलनाडु कांचीपुरम रे अवस्थित कोल्ड्रिप निर्माता श्रेशान फार्मास्यूटिकल्स विरुद्ध में भारतीय न्याय संहिता बीएनएस धारा 105 एवं 276 एवं ड्रग्स एवं कॉस्मेटिक्स आईन धारा 27A अनुसार एक एफआईआर पंजीकृत होछि। अत्यंत असना परिवेश रे तैयारी होउतला एही औषध फैक्ट्री सबु जंत्रपाती लगी गलानी कलंकी एआर फिल्टर भी एठी काम करू। एपरिक औषध प्रस्तुति रे जो मानर रासायनिक पदार्थ व्यवहार हेबा कथा सेतिकी सामग्री व्यवहार करा जाई नाही। एमिति कि गोटे दुईटी नुहे पूरा 350 नियमर उल्लंघन करिछि कोल्ड्रिप कफ सिरप प्रस्तुत करुथिबा कंपनी श्रेशान फार्मास्यूटिकल्स। एपरि सांघातिक तथ्य आसीछि तदंत तमिलनाडु कांचीपुरम रे अछि यार फैक्ट्री। मध्य प्रदेश राजधानी अनेक शिशु कोल्ड्रिप कफ सिरप व्यवहार करी मृत्युमुखरे पड़िबा परे तमिलनाडु सरकारंकर एक टीम फैक्ट्री परिदर्शन करी तदंत करिसंती। सेथु जणा पड़िछि कंपनी पक्षरु व्यापक नियम उल्लंघन होछि। मोट 350 नियमर उल्लंघन होइतबा जणा पड़िछि। औषध केमिति प्रस्तुत होछि ताहा तदारक करने को केही नाहंती। पूरा प्लांट लेआउट डिजाइन भूल औषधर ब्याज जांच करने को किंबा क्वालिटी जांच करने को मान ठीक नथिले ताहा फेरस्त करने को कौनसी प्रकार व्यवस्था नाही। ए कंपनी 50 किलोग्राम प्रोपिलिन ग्लाइकल किणी तापुणी बिना बिल एथुरु जणा पड़ी बेआईन भाव यह किणा जाइछि। अत्यंत विषाक्त पदार्थ डाइथिलिन ग्लाइकल मिली औषध प्रस्तुति में यह आदौ व्यवहार होगा कथा नुहे किंतु श्रेशान फार्मास्यूटिकल्स पक्षरु यह व्यवहार करा जना पड़ी। कोल्ड्रिप सेवन करी मध्य प्रदेश में 14 और राजस्थान में 2 शिशु मृत्यु होइथवार खबर आसीथिला। एहाकु नै देशर विभिन्न स्थान में विक्षोभ भी होइथिला। कोल्ड्रिप सेवन करी शिशु मृत्यु खबर पर तमिलनाडु सरकार कड़ा पदक्षेप नैछंती। ए औषध को बैन करा दिबा सह मार्केट रे थिबा समस्त ए औषध को जब्त करबा को निर्देश दैछंती। सेहिपरि कर्तृपक्षों को नोटिस दिया दैछि। उत्तर न आसीबा जाय फैक्ट्री बंद रहिबो। आज पंजाब मध्य एक कफ सिरप को बैन कर मिसाई 12टी राज्य एपर्यंत यह औषध को बैन कर सारे। ये मामला जितेबाला सुप्रीम कोर्ट रे पहुंची सुप्रीम कोर्ट निर्देश कौन आसूची तापरे सारा देशवासी नजर श्रीयुक्त अभि प्रसाद त्रिपाठी वरिष्ठ आईनजीवी आम सहित जोड़ी होती ए संपर्क में अधिक आलोचना श्रीयुक्त त्रिपाठी नंदीघोष टीवी को आपको स्वागत करुच्ची। ये प्रसंगटी को आप केमती देखुं जितेबाला 14 आप देखिए तमिलनाडु राजस्थान मध्य प्रदेश 14-16 शिशुंकर भितर जीवन जाई साराणी एवं जो भली भाव में जो भली उपाय से औषध को तैयारी करा जाउछि जेतेबेले सुप्रीम कोर्ट पर्यंत ए प्रसंगटी पहुंचलाणी केमती देखुछंती सारे प्रसंग को? देखिए प्रथम कथा तो सुप्रीम कोर्ट रे गोटे पीआईएल जस्ट फाइल कीछि एवं से पीआईएल रे सीबीआई तदंतकर्ता से माने मागिछंती एवं ता सत्ते ता सहित मध्य से माने अन्य प्रयास करिसंती सुप्रीम कोर्ट पर निकटरे में गोटे नेशनल वाइड रे सेफ्टी रिव्यू केमती हबो जो माने एतरे मरिसंती समान पे कोन कंपनसेशन दिया जाई पारिबो एवं कोन रिफॉर्म्स आसीबा दरकार। किंतु सबुठ बड़ कथाटी आपण किछि समय पूर्व कहूतिले जे हम समस्तक पई निश्चित भाव गुरुत्वपूर्ण मु जड़े आईनजीवी भाव में विगत किछ वर्ष धरी गोटे कथा उपलब्ध करिछि। आपण जानिथिबे जेतेबेले 2017 मसिया गोटे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहले जे जेनेरिक मेडिसिन
इंट्रोड्यूस करा जिवो हम सेतो गोटे लॉ टे मैंडेटरीली प्रेस्क्राइब करिवो जे जेनेरिक मेडिसिन केवल डॉक्टर्स माने लिखि परिबे अर्थात पूर्वरु हमें जानि के फार्मा डॉक्टर भिन्न भिन्न जगह तैयारी होइतिले आपण जेते बेले जिबे पैरासिटामोल पैंका प्रेस्क्रिप्शन से माने ता जगह लिखि देबे कोस्टिन आपण को खाइ देबे पड़िबो इट इज अ ब्रांड नेम ओन्ड बाय ए स्पेसिफाइड कंपनी एवरी टाइम आपण जानतु से माने सेही कथा ही करूतिले से संपर्क रे आमे जानि छे जे फार्मा डॉक्टर मानकर नेक्सस कि भली भाबरे थिला कंपनी मानक सहित फार्मास्यूटिकल कंपनीज मानक सहित एवं आज मध्य से अवस्था किसी बदलनी आज मध्य आम देश में आम जो संस्था गुड़िक तैयारी करिचे अर्थात आपण प्रथमे जदि देखिए जे आम लाइसेंसिंग इंडस्ट्री जो मानक आम दौचे लाइसेंस दौचे ताकू से जे क्रॉनिक अंडरस्टैंडिंग और रिसोर्स डेफिसिट अच्छी जो रेगुलेटरी बॉडीज जो रेगुलेटरी बॉडीज को आम तैयारी करिचे जे सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन से गुडी करे तांकर वर्तमान भित्तिमूल आवश्यक भित्तिमूल तांकर प्रकार नहीं तांकर स्टाफ किए नांती विभिन्न राज्य मान करे आपण जे देखिबे ड्रग्स डिपार्टमेंट जो संख्या रे लोक नियुक्ति पाइबा कथा से संख्या रे मध्य लोक नियुक्ति नांती यार फलस्वरूप होछि कोन ना आपण देखिबे स्टैंडर्ड क्वालिटी ड्रग्स बदल रे नॉट स्टैंडर्ड क्वालिटी ड्रग्स अधिक संख्या रे बाजार रे आज भी अछि आमे समस्त जहां देखुचे आमे समस्त जहां देखुचे जे मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश बिहार में जहां बेआईन बोली घोषणा कराई ड्रग्स श्रीयुक्त विप्रसाद त्रिपाठी जड़े वरिष्ठ आईनजीवी हिसाब से आपको लगुच जो मामला सर्वोच्च न्यायालय में पहुंचला यार किछि दिन पूर्व गणमाध्यम आप देखिए आम प्रसारण करूँ कफ सिरप को निशा भाव में व्यवहार कर कफ सिरप पीकी शिशु मृत्यु मुखर पड़ुंट और जो कथा कहुच्छी डायथिलिन ग्लाइकल भली रासायनिक विषाक्त पदार्थ मिशा जाऊँगी आगामी दिन ए सुधार आसो देखो मु बहुत क्वाइट होपफुल नुह जे सुप्रीम कोर्ट में मकदमा फाइल है जे सुप्रीम कोर्ट ताकू नेकिरी ऑर्डर पास करियो सुप्रीम कोर्ट अनेक समय आम देश में आम समस्त को बहुत डिसअपॉइंट करछि बहुत गुरुत्वपूर्ण प्रसंग रे मध्य आउ कोठी मध्य गोटे प्रसंग रे सुप्रीम कोर्ट आम समस्त को गोटे बड़ होप देखैछि कारण सुप्रीम कोर्ट को निकट जो केस गुड़िक आसूची अनेक समय ताकू एडमिनिस्ट्रेटिव वे रे सुप्रीम कोर्ट चाहूँ जे एडमिनिस्ट्रेशन टू डील विथ इट लेजिस्लेटिव बॉडी ताकू डील करंतु एवं न्यायपालिका से संपर्क कर परिबा नहीं एबे देखिवार आवश्यकता अछि जे सुप्रीम कोर्ट इश्यू को केते गुरुत्वपूर्ण प्रसंग भाव रे नउछंती कारण आपण जानिछंती गोटे पटे गोटे पावरफुल फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री लॉबी काम करिवो एवं तांकर मध्य प्रभाव रहिबो आपण देखि जानिछंती जे फार्मा निश्चित भाव में देखा बाकी रहा सारा देशवासी प्रसंग पर नजर रखिंट श्रीयुक्त त्रिपाठी जे सुप्रीम कोर्ट भर्डिक्ट ए प्रसंग में कौन आसूची किभली भाव में आगामी समय कार्यकारी करा देशवासी को सुप्रीम कोर्ट ये राय केते आश्वस्त कर आगामी दिन में कौन राय आसूँ तमाम प्रसंग पर आम नजर रही बहुत बहुत धन्यवाद श्रीयुक्त विप्रसाद त्रिपाठी आम सहित जोड़ी वरिष्ठ आईनजीवी प्रसंग में अधिक आम सहित आलोचना करुले।